हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ओ भाई फूड। कैसे आप सब? आई होप आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और जो आज का चैलेंज है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ये इंडिया का मैं पहला बंदा होऊंगा जो इस चीज़ का चैलेंज कर रहा है। वो है ईटिंग सैंडविचेस। मेरे पास 5 सैंडविचेस है, जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे। इनको मैं ट्राई करूंगा कि मैं इनको जल्द से जल्द खाऊं। स्टॉप वॉच रेडी है, आई गॉट माई वाटर और साथ में है सॉस। ठीक है, चाहूंगा आप सब लोगों को कि अपनी अपनी प्रिडिक्शन आप कमेंट बॉक्स में दीजिए कि मैं इनको कितने टाइम में खत्म कर पाऊंगा। ठीक है, और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कि क्या आपकी प्रिडिक्शन सही रहती है नहीं रहती है। सो अब मैं दोस्तों ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूं और चैलेंज स्टार्ट करता हूं। 3, 2, 1 गो। सो गाइज, आप लोग देख सकते हैं टाइम है 3 मिनट्स 40 सेकेंड्स। गाइज, दे वर सो डिलिशियस, बहुत अच्छे थे, एकदम फ्रेश थे और पर दे वर नॉट इजी टू ईट। मैंने सॉस का यूज नहीं करा क्योंकि माई फुल कंसिडरेशन वाज ऑन स्टॉप वॉच। आई होप आप लोगों की प्रिडिक्शन मेरे से मिलती जुलती होगी जो आपने कमेंट बॉक्स पे करी होगी। और गाइज प्लीज, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ इस चीज के लिए, तो प्लीज गाइस सब्सक्राइब माय चैनल। लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, जिसे बोलते हैं घंटा प्लीज दबाइएगा। उससे क्या होगा, आपको मेरी पल पल की नोटिफिकेशन आती रहेगी जब भी वीडियो डालूंगा। और गाइस थैंक यू सो मच लव और सपोर्ट देने के लिए, एंड ऐसे ही मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।